एक घर में एक चालाक बिल्ली और एक समझदार हरा तोता रहते थे। बिल्ली हमेशा मौका ढूंढती रहती कि तोते को पकड़ ले। एक दिन बिल्ली बोली, तोते भाई, तुम तो बहुत मीठा बोलते हो, जरा नीचे आओ ना। तोते ने मुस्कुराकर कहा, पहले तुम बताओ, तुम्हारे दिल में क्या है? बिल्ली ने चालाकी से कहा, दोस्ती। तोता समझ गया। उसने तेज आवाज में चिल्लाया, मालिक आ गए, मालिक आ गए। यह सुनते ही बिल्ली डरकर भाग गई। तोता सुरक्षित रहा और बोला, अक्ल से बड़ी कोई ताकत नहीं।